दोस्तों हमारे पास आज CBR 250 आई है। तो उसमें जो दिक्कत है उसका टाइम इंजन का था और उसका टेंशनर का, और इसके केम शाफ्ट वगैरह भी कट गया था। तो बहुत सारे भाई इसका 2-3 बार काम कर चुका है। तो उसमें जो मिसिंग की भी प्रॉब्लम था, तो हमने इसका थ्रोटल बॉडी भी खोला है और उसको अभी हमने साफ़ करा और उसका टाइम इंजन डाल दिया, और इसकी केम की जो प्रॉब्लम था उसको भी हमने सॉल्व कराया। तो अब हम इसको स्टार्ट करेंगे, उसके बाद फिर मैं आपको इसको दिखाऊंगा स्टार्ट करने के बाद इसकी आवाज़ कैसी है। अभी तक जो गई है गाड़ी, ये मुत्तू मैकेनिक के पास गई है, अब आइए धार भाई के पास, अब होगी तो गाड़ी सही सेट एकदम। तो कौन है इनका मुत्तू मैकेनिक? बहुत सारे हैं, बहुत सारे भाई के पास मुत्तू भी मैकेनिक हैं। से ही काम कराते हैं। उनको काम आता जब नहीं, वहाँ गाड़ी बाइक बना बिगड़ कर जाती देते है तो हैं। फिर इजहार भाई के पास लेके आते हैं। ये सलमान और भाई इसकी वहीं गए थे प्रॉब्लम गाड़ी जो है, लेके। इजहार भाई सॉल्व करते हैं। इनको लास्ट में इजहार बस भाई का इतना नंबर ही। दे, जब इजहार भाई के पास आए, और अलहमदुलिल्लाह अब टेंशन नहीं मिलेगी किसी गाड़ी की। अबे मुत्तू मैकेनिक